देखो अगर इंजन से किट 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 का आवाज आ रहा है, बहुत ज्यादा तो बिल्कुल नहीं घबराना है, आप इसको बहुत आसानी से सही कर सकते हो। सबसे पहले हेड के कैप को इस तरह से खोल लेना है। खोलने के बाद मैग्नेट के पल्ला के ढक्कन को भी खोल लेना है। उसके बाद इस वाले कैप को भी खोल लेना है। खोलने के बाद गोटी लगाकर मैग्नेट को घुमाकर इस तरह से पिस्टन को टॉप पर ले आना। अगर इस तरह से नहीं समझ में आ रहा है, स्पार्क प्लग को खोल लेना। तब पेचकस या टॉर्च बार कर देखोगे, तब पिस्टन ऊपर दिखे, इसका मतलब पिस्टन टॉप पर है। तब टाइप इट को चेक करना, अगर बहुत ज्यादा ढीली है तो इसको मिला लेना। तब किट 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 का आवाज बिल्कुल खत्म हो जाएगा। मिलाते समय ध्यान देने की ज्यादा टाइट भी ना करना, नहीं तो वॉल टेढ़ा भी हो सकता है, और ज्यादा ढीली भी ना करना, नहीं तो आवाज करेगा।